हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल डिफेंस अफेयर्स पर। दोस्तों, इंडिया के एम्बिशियस इनिशिएटिव इंडिजिनाइजेशन में काफी ज्यादा टर्बुलेंस आ रही है। इंडिजिनाइजेशन में डिले की क्या वजह है, हम इस वीडियो में देखेंगे। इंडिया ने इंडियन फाइटर जेट प्रोग्राम को शुरू किया था, जिसका मोटिव था कि फाइटर जेट्स को इंडिया में ही बनाया जाए, पर कुछ प्रॉब्लम्स की वजह से इस प्रोग्राम में काफी ज्यादा डिले हो रहे हैं। इसका सबसे पहला रीजन ये है कि इस प्रोग्राम के लिए फंड मिलने में काफी मुश्किल हो रही है। इसी के साथ इन जेट्स के लिए जेट इंजन को बनाने की टेक्नोलॉजी का डिसीजन अचानक ही जो बाइडेन के एडमिनिस्ट्रेशन में लिया गया। इंडिया के फाइटर जेट डेवलपर का ये मानना है कि देश के पॉलिसी मेकर्स इंटरनेशनल लॉबीज में ट्रैप हो चुके हैं, जो इंडिया को सेल्फ रिलायंट कंट्री नहीं बनना देना चाहते, खास तौर पर तब जब फाइटर जेट की टेक्नोलॉजी इंडिया में ही बनाई जा रही है। इसमें 5th जनरेशन स्टेल्थ टेक्नोलॉजी भी शामिल है। पिछले साल सितंबर में कैबिनेट कमेटी ऑन सिक्योरिटी ने इस प्रोजेक्ट को डेवलप करने के लिए 6,500 करोड़ रुपए का क्लियरेंस दे दिया था। इसमें सबसे ज्यादा फोकस लाइट कॉम्पैक्ट एयरक्राफ्ट MK2 को बनाने पर दिया था, जो कि तेजस का लीथल और अपग्रेडेड वर्जन है। पर इन फंड्स को मिलने में काफी ज्यादा डिले हो गया है। इसी के साथ इंडिया का 5th जनरेशन स्टेल्थ एयरक्राफ्ट एडवांस्ड मीडियम कॉम्पैक्ट एयरक्राफ्ट भी पिछले 3 सालों से डेवलपमेंट के लिए वेट कर रहा है। ये दोनों एयरक्राफ्ट जनरल इलेक्ट्रॉनिक F414 इंजन द्वारा ही पार किए जाएंगे। ये एक अमेरिकन आफ्टर बर्निंग टर्बोफैन इंजन है, जो कि 22,000 पाउंड का थ्रस्ट प्रोवाइड करता है। इसे GE एविएशन प्रोड्यूस करता है। अमेरिकन अथॉरिटी के साथ कई बार डिस्कशन राउंड करने के बावजूद और नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर अजीत डोवाल द्वारा वाशिंगटन विजिट करने के बावजूद भी ये मैटर कहीं ना कहीं जम गया है। GE इंजन्स हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड और दूसरे प्राइवेट प्लेयर के साथ अपने मैन्युफैक्चरिंग प्लांट को सेटअप करने के लिए अमेरिकन गवर्नमेंट की क्लियरेंस का वेट कर रहे हैं। ऐसा बताया जा रहा है कि इंडियन एयरफोर्स को 170 तेजस MK2 एयरक्राफ्ट की सबसे ज्यादा जरूरत है। वहीं AMCA की 7 स्क्वाड्रॉन्स की भी जरूरत है। ये GE इंजन के लिए एक बहुत बड़ा बिजनेस हो सकता है। इसी के साथ इंडियन गवर्नमेंट के इनिशिएटिव में भी मेजर पुश ला सकता है और इसीलिए इंडियन गवर्नमेंट इसकी टेक्नोलॉजी को ट्रांसफर करने के लिए काफी ज्यादा जोर दे रही है। तो दोस्तों, आपका क्या कहना है इस बारे में, हमें कमेंट्स के जरिए जरूर बताइएगा। और अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।